मालटेक 2.4 गीगाहर्ट्ज स्मॉल वायरलेस कीबोर्ड रिव्यू। इसका फुल रिव्यू देखना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन में लिंक मिल जाएगा। साथ ही इसका बाय लिंक भी मिल जाएगा। MRP 990 है, लेकिन मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन में जो लिंक दिया गया है उससे लोगे तो हैवी डिस्काउंट मिलेगा। ठीक है, तो इसकी फटाफट से अनबॉक्सिंग कर देता हूँ मैं। बॉक्स के अंदर आपको मिल जाता है ये वारंटी कार्ड और ये रहा USB कनेक्टर। ठीक है, और यहाँ पे आपको ट्रबल शूटिंग ऑप्शंस मिल जाते हैं कि अगर चल नहीं रहा है तो क्या क्या करना है। ये रहा कीबोर्ड, वायरलेस कीबोर्ड, काफ़ी छोटू सा है, प्यारा सा है। ये देखिए अच्छे से बबल रैप किया गया है ब्लैक कलर में। ये देखिए, है ना प्यारा सा। ठीक है, साथ ही आपको यहाँ पे स्टैंड की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसमें ऑलरेडी एलिवेशन दे रखा है, तो कंफर्टेबल है, इजी टू यूज़ है। और साथ ही ये बैटरी ऑपरेटेड है। यहाँ बैटरी डलेगी इसकी, और मुझे लगता है छोटी वाली डलेगी। ठीक है, ये वाली। फुल रिव्यू देखना है तो फटाफट से डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन चेकआउट करो। जाओ।